धनबाद के सिटी एसपी आर राम कुमार के चालक की तबीयत बिगड़ने के बाद रविवार को पीएमसीएच में स्क्रीनिंग कराई गई। वो बुखार, सर्दी, खांसी से पीड़ित है। अचानक उसकी तबीयत खराब होने से पुलिस महकमा के बीच हड़कंप मचा हुआ है। उसकी कोरोना जांच भी कराई जाएगी। सिटी एसपी के चालक रोशन कंडुलना की तबीयत बिगड़ने के बाद पुलिस अधिकारी सख्ते में है। सिटी एसपी के निर्देश पर ही रविवार को पुलिस रोशन कंडुलना को कोरोना संक्रमण की जांच के लिए पीएमसीएच ले गई। उसका स्वैब सैंपल लिया जाएगा। जांच की रिपोर्ट आने तक चालक रोशन कंडुलना क्वारंटाइन में रहेगा।